अब गाइस मैं सुबह-सुबह उठता हूँ और नाश्ता करता हूँ, फिर बाहर निकलता हूँ तो मेरी गाड़ी की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, तो मैं सोचा क्यों ना एक नई गाड़ी ले लिया जाए। तो मैं पैसे लेता हूँ, अपनी गाड़ी निकालता हूँ और पहुँच जाता हूँ गैरेज के पास। अब यहाँ से मुझे लेनी थी एक न्यू गाड़ी। आप लोग देख सकते हो यहाँ पहले से कितने लोग पहुँचे हैं एक गाड़ी लेने के लिए। और मैं यहाँ गाड़ी देखता हूँ, फिर गाड़ी देखने के बाद मुझे ये वाली गाड़ी पसंद आती है और फिर मैं जाता हूँ ऊपर, उधर से लिखा पढ़ी करके मैं पैसा दे के चला आता हूँ एक गाड़ी लेके। अब मैं जा रहा हूँ घर। अभी देखते हैं इसकी पहले टेस्ट ड्राइव तो करनी चाहिए थी।